Assalamualaikum everyone, this is your course in charge, Dr. Nikhil Sarwar. Today I would like to start my another session about course Introduction to Mass Communication. In this session, we will discuss newspaper content. As you all know, newspaper contain a variety of information, most of which is not news. The information falls into five broad categories, and today we will discuss these five broad categories, which are advertising, opinion material, news, graphics, and photojournalism. Each category has several subcategories. Remember, five broad categories of newspaper content: advertising, opinion material, news, graphics, and photojournalism. Now, come to first category, which is advertising. Advertising includes three major types, which are classified ads, display ads, and inserts. Classified ads. What do you mean by classified ads? Classified advertisement are the list of ad set in a small type that advertise about jobs, items for sale, and many more. Classified ads are mostly comes in daily basis. Now come to second type of advertisement, which is display advertisement. Display advertisement found throughout the newspaper. Example of display advertisement are in corporate photographs, drawings, and large types. For example, any movie, any new movie in theaters, many newspaper carried large display ads for the film, theaters, shows. So this is the type of display advertisement. Now third type is insert. First type is classified advertisement, second display advertisement, and third is the insert. Insert means inserts which are similar to a small catalog. Most often advertise merchandise for sale at department stores and supermarkets. These advertisement comes in the form of insert. So there are three type of advertisement: classified, display, and insert. Classified, the best example of classified is about Dawn newspaper. Dawn news mein aap dekhega, Saturday, Sunday, especially Sunday Dawn news mein aap classified advertisement aapko bahut sare types mein nazar aayega. Then display advertisement, throughout the पेपर आपको ये मिलेगा और लार्ज होता है ये इन साइज, और नॉर्मली एनी अपकमिंग मूवी थिएटर सॉर्ट ऑफ इस तरह की जो भी इंफॉर्मेशन होती है इन द फॉर्म ऑफ डिस्प्ले एड्स. देन कम टू इंसर्ट्स. ठीक है, स्मॉल कैटलॉग होती है जो अक्सर आपको मर्चेंडाइज के लिए फॉर सुपरमार्केट, डिपार्टमेंट स्टोर, सेल, उनकी कोई नई सेल आ रही होती है उसमें होता है, या बाज़ दफ़ा स्कूल्स. ठीक है, स्कूल्स ओपन करते हैं तो आपको इन द फॉर्म ऑफ इंसर्ट डिफरेंट न्यूज़पेपर्स के साथ वो हॉकर्स जो हैं आप तक वो पहुँचाते हैं.
ठीक है, बेसिकली ये बहुत बड़ा पार्ट होता है एडवर्टाइजमेंट का न्यूज़पेपर कंटेंट में। किसी भी न्यूज़पेपर को रन करने के लिए एडवर्टाइजमेंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि ये एडवर्टाइजमेंट जो है जो इससे डेफिनेटली एक रेवेन्यू पैसे जनरेट होते हैं जो आपकी रन करने के लिए आपके न्यूज़पेपर को इसकी बहुत ज़रूरत होती है। ठीक है, कुछ गवर्नमेंट एड्स होते हैं जिनके बगैर डेफिनेटली अखबारों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। फॉर एग्जांपल अगर एड्स जो हैं रोक लिए जाएं या नहीं दिए जाएं तो ये बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे होते हैं एडवर्टाइजमेंट इन द फॉर्म ऑफ न्यूज़पेपर। ठीक है, देन कम टू सेकेंड ओपिनियन मटीरियल। ओपिनियन पेजेस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, आफ्टर एडवर्टाइजमेंट ओपिनियन मटीरियल, ओपिनियन अपीयर्स ऑन द एडिटोरियल पेजेस एंड ओपीईडी व्हिच इज शॉर्ट फॉर्म ऑफ ऑपोजिट द एडिटोरियल पेजेस। ऑन दीज पेजेस एडिटोरियल राइटर्स, पॉलिटिकल writers and local citizens express their opinion about current political and social issues. These pages make up the heart of the marketplace of ideas. Editorial page pe aap dekhenge, I've seen a lot of ideas in the form of editorial ओपिनियन। ठीक है, बेसिकली ये जो होते हैं दीज आर ओपिनियन रिलेटेड टू योर ऑर्गेनाइजेशन, रिलेटेड पर्सनल ओपिनियन इन द फॉर्म ऑफ एडिटोरियल कॉलम्स, ये मोस्टली होते हैं आपके एडिटोरियल पेजेस पे। एडिटोरियल पेजेस आर वेरी इम्पोर्टेंट। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीजें ऐसी मिलती हैं एडिटोरियल में, ठीक है, जो जिससे आपको पूरे ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड, ठीक है, आपको ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसी नजर आती है। बेसिकली एडिटोरियल पेजेस पे क्या होता है, कौन कौन से कंटेंट एडिटोरियल पेजेस पे आ रहे होते हैं। एडिटोरियल पेजेस पे जो फर्स्ट टाइप ऑफ कंटेंट है इज नोन एज एडिटोरियल, देन सेकेंड टाइप इज अबाउट कॉलम। ठीक है, एडिटोरियल पेजेस पे आप एडिटोरियल कॉलम एंड लेटर्स टू द एडिटर एंड एडिटोरियल कार्टून, ठीक है, ये आपको एडिटोरियल पेजेस पे नजर आते हैं, जिससे आपको यू हैव टू नो अबाउट द करंट सिचुएशन, जिसमें आपको ओपिनियन मिलता है, जजमेंट मिलती है, ठीक है, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर पब्लिक ओपिनियन। ठीक है, एक पब्लिक ओपिनियन बिल्ड करने के लिए आपको एडिटोरियल पेजेस पे बहुत ज़्यादा कंटेंट मिलता है, ठीक है, जो आप जो एक लेमैन पर्सन के लिए, ठीक है, बहुत ज़रूरी है कि वो इस कंटेंट को पढ़ के एक किसी भी इशू से रिलेटेड अपनी राय बनाता है। ठीक है, बेसिकली एडिटोरियल कैन डिस्कस अ सिचुएशन एंड चैलेंज रीडर्स वर्क आउट देयर ओन सॉल्यूशंस। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एलिमेंट ऑफ एन एडिटोरियल is effectiveness. If an editorial is not effective, it will not fulfill its purpose. Because people want news, effective editorial should be timely as well as interesting. An editorial is still a kind of news, even though it is written and presented from a viewpoint different from that of straight news stories. Editorial reflect the views of news writer. Editorial is interpretation of event. The primary purpose of an editorial is to convince a good editorial convince its reader about any situation, about any issue. The mark of a truly successful editorial is its ability to arouse readers to take action on the issue dealt with in the editorial. The writer of an editorial can be said, and he has to be saying, here is the evidence, the verdict should be as I have indicated. ठीक है, उसका एविडेंस वो दे सकता है, वो जो अपनी राय देता है, ठीक है, वो जो भी वर्डिक्ट फैसला दे रहा होता है,
ठीक है, वो उसके बहुत जल्द आप देख रहे होते हैं रिजल्ट भी आ जाते हैं, बिकॉज एडिटोरियल राइटिंग इज रिलेटेड टू मोस्ट एल्डर सीनियर पर्सन ऑफ द न्यूज़पेपर। ठीक है, मोस्टली ये जो एडिटोरियल्स लिख रहे होते हैं या तो एडिटर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर राइटिंग एडिटोरियल और द मोस्ट सीनियर पर्सन इज रिस्पॉन्सिबल टू राइट एन एडिटोरियल। सो दैट्स व्हाई एडिटोरियल मस्ट बी कन्विंसिंग। To be convincing, the writer must thoroughly understand the situation or the problem. The editorial must reflect the writer's belief in a particular point of view. There are three types of editorial. The first editorial is known as the leading editorial or leader, L-E-A-D-E-R, and another editorials are known as editorial note. This is about editorial. This, which is very important content of opinion pages. The next important content of opinion pages is column, which is personalized. कॉलम को एक राइटर लिख रहा होता है, विद बायलाइन आ रहा होता है, द नेम एंड द पिक्चर ऑफ द राइटर अबाउट एनी करंट इश्यूज। देन लेटर्स टू द एडिटोरियल रिटन बाय अननोन पर्संस, एनीवन कैन राइट इन द फॉर्म ऑफ लेटर्स अबाउट योर रिजर्वेशंस, अबाउट योर प्रॉब्लम्स, एंड देन एडिटोरियल कार्टून। एडिटोरियल कार्टून करंट अफेयर से रिलेटेड होते हैं और आपको करंट सिचुएशन से रिलेटेड चीजें डिफाइन कर रहे होते हैं। ओके, आफ्टर ओपिनियन पेजेस द नेक्स्ट एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट कंटेंट ऑफ द न्यूज़पेपर इज न्यूज। न्यूज something different, something unusual is known as the news. The bulk of non-advertising information is known as news. There are several types of news. News can be hard, news can be soft, or news can be deep or in-depth. News includes features, current events, investigative series. Newspapers tend to emphasize local news. Proximity is important for most staff prepared news. Hard news, what do you mean by hard news? Hard news are timely stories with significance for many people, and soft news are features that rely on human interest for their news value. So news are the most important content of the newspaper. There are different types, beats of the news. We subdivide news in different beats like educational news, news related to finance, sports, culture news, news related to health, crime. These are the different beats of news. Mostly a political news. आप देख रहे होते हैं first page of the newspaper page जो mostly news आ रही होती है related to government and related to politics. There are different types of news. Political news भी होती है, social news होती है, news related to development. लेकिन जो सबसे ज्यादा हमारे यहाँ आजकल जो ट्रेंड है रिलेटेड टू न्यूज़पेपर्स, आप सबसे ज्यादा पॉलिटिकल न्यूज देख रहे होते हैं, जो बहुत ज्यादा अगर आप काम करने बैठे हैं तो मेरे ख्याल में सबसे ज्यादा गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स से रिलेटेड ही आपको न्यूज मिलेगी। ठीक है, जो सबसे कम जो हमारे यहाँ रेशियो है इज अबाउट न्यूज रिलेटेड टू डेवलपमेंट। ठीक है, बस न्यूज पेपर्स में तो डेवलपमेंट की न्यूज के लिए कोई पेजेस नहीं होते हैं, अक्सर जो है एजुकेशन ही उसमें डेवलपमेंट न्यूज आ जाती है। सो देयर आर डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ न्यूज। ठीक है, न्यूज जो है सबसे ज्यादा मैंने कहा पॉलिटिकल आती है, लेकिन इसके अलावा सारी जो न्यूज की टाइप्स हैं, डिफरेंट न्यूज होती है, डिफरेंट ग्रुप्स होती है, और डिफरेंट ही रिपोर्टर्स होते हैं
विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर देयर बीट्स। ठीक है, पहले ये होता था कि एक ही रिपोर्टर डिफरेंट न्यूज लेकर आया करता था, बट अब जो है डिफरेंट बीट्स हो गई हैं। जो एजुकेशनल रिपोर्टर है वो ही इज ओनली रिस्पॉन्सिबल फॉर एजुकेशनल रिपोर्टिंग एंड एजुकेशनल न्यूज कवरिंग। इसी तरह इकोनॉमिक्स फाइनेंस, तो आपको जो है रिपोर्टर के लिए हर फील्ड में जो है एक अपनी नॉलेज और इंफॉर्मेशन, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि वो उसके पास हो। तो दिस इज अबाउट न्यूज। देन कम टू नेक्स्ट ग्राफिक्स। न्यूज इंपॉर्टेंट पार्ट हो गई, कंटेंट हो गया न्यूज़पेपर का। ऑलवेज रिमेंबर न्यूज़पेपर कंटेंट, ये कंटेंट है जो किसी भी न्यूज़पेपर में आ रहे होते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल न्यूज़पेपर जो है न्यूज के लिए बना, इंफॉर्मेशन के लिए बना। द बेसिक फंक्शन ऑफ कम्युनिकेशन, मास कम्युनिकेशन इज टू इन्फॉर्म, टू एजुकेट, टू एंटरटेन एंड टू इंटरप्रेट। तो इन्फॉर्मेशन इज द फर्स्ट बेसिक फंक्शन विच कम्स इन द फॉर्म ऑफ न्यूज। ठीक है, बट किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आपको डेफिनेटली सर्वाइवल के लिए अपने एडवर्टाइजमेंट पे भी आपको इन्हेसार करना पड़ता है, यू डिपेंड करना पड़ता है। तो मोस्टली न्यूज़पेपर्स जो होते हैं उसमें एडवर्टाइजमेंट को भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है। पास न्यूज़पेपर्स तो ऐसे होते हैं जो स्पेशली संडे को आप देखते हैं कि उसमें न्यूज कंटेंट कम होता है और एडवर्टाइजमेंट ज़्यादा होते हैं। ठीक है, इस वजह से होते हैं कि संडे जो है एक लेजर टाइम लोगों के पास होता है, लोग क्लासिफाइड पेजेस पे जा रहे होते हैं। क्लासिफाइड में मैंने आपको बताया है कि डिफरेंट शॉर्ट फॉर्म में ब्रीफ आपको डिफरेंट जो है वो एड्स मिल रहे होते हैं, फॉर सेल है, रेंट अ कार, हाउस और सर्विसेज। तो क्लासिफाइड इज वेरी पॉपुलर स्पेशली फॉर संडेज न्यूज। तो ये सारी चीजें आपको जो है न्यूज पेपर से मिल रही होती हैं। Then come to next content, which is graphics. The term graphics covers a range of newspaper content from the information graphics that present data in table and graphs to comics and political cartoons. ठीक है, ये सारी चीजें जो आती हैं आपकी graphics में आ जाती हैं। न्यूज़पेपर कंटेंट का मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है ग्राफिक्स के बगैर भी, क्योंकि इस वक्त डिजिटल एज है, जमाना बहुत डिफरेंट हो गया है। तो सिर्फ लोगों को इंफॉर्मेशन नहीं चाहिए होती है, लोगों को डेफिनेटली कुछ ना कुछ इंटरटेनमेंट भी चाहिए होती है। और न्यूज़पेपर्स को अपनी सर्वाइवल के लिए डेफिनेटली इस वक्त जो है बहुत कंपटीशन है। आपको पता है कि इस वक्त इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया बहुत कंपटीशन में है। तो इस सर्वाइवल के लिए बहुत सी ऐसी चीजें ऐसी जो इन द फॉर्म ऑफ ग्राफिक्स जो है वो भी न्यूज पेपर में आती हैं। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है पॉलिटिकल कार्टून्स, ठीक है, टेबल ग्राफ्स। अब आप फाइनेंस एंड उस इकोनॉमिक्स के पेजेस पे आए तो आपको ग्राफ्स, डाटा, ये सारी चीजें मिलती हैं। तो ये सारी जो है टाइप्स हैं ग्राफिक्स के। न्यूज पेपर हैव इंक्लूडेड ग्राफिक्स फॉर मोर देन टू सेंचुरीज, starting with political cartoons before the American Revolution. Currently, newspapers use graphics extensively to create visual interest and to communicate complex idea and data. क्योंकि कोई ऐसी फाइनेंस या कॉमर्स से रिलेटेड चीज आती है तो वो सिर्फ आपको इन वर्ड्स इन द फॉर्म ऑफ न्यूज नहीं दिखाई जाती है, बताई जाती है, आपके लिए उसमें डेटा भी होता है, कैलकुलेशन भी होती है। और ये बहुत जरूरी है, इसके बगैर जो है अब इस तरह की न्यूज नहीं आती है। ठीक है, तो जहां भी है आपको जो भी उसको दिखाना है इन द फॉर्म ऑफ ग्राफिक्स, चाहे पेंडेमिक है उससे रिलेटेड आपने अपडेट्स देनी है, प्रीवियसली उसको जज करना है, इन फ्यूचर देखना है, वॉट एवर, तो आपने इन द फॉर्म ऑफ ग्राफिक्स चीजें देनी होती है। According to the Newspaper Association of America, more than 70 million people in the United States read newspaper comics and look at political cartoons every day. ठीक है, ये जाहिर है कि अमेरिका की जो भी आपको एग्जाम्पल दी जाती है, बिकॉज ये बुक्स जो होती है अमेरिकन ही होती है, तो अमेरिकन ही मिसाल दी जाती है। और इसलिए भी कि न्यूज़पेपर डेफिनेटली एक लिटरेट और इलिटरेट वाला जो कंसेप्ट है वो जरूर आ जाता है। इसके लिए जाहिर है कि न्यूज़पेपर जो है हर जगह नहीं पढ़ा जाता है।
तो लिटरेसी रेट जहाँ ज्यादा होता है डेफिनेटली वहाँ लोग पढ़ने का रुझान ज्यादा होता है, वहां पे ही इस तरह के सर्वे भी होते हैं। ठीक है, तो ये एक सर्वे है जो न्यूज़पेपर एसोसिएशन ऑफ अमेरिका ने किया था कि मोर देन 70 मिलियन पीपल इन द यूनाइटेड स्टेट्स रीड न्यूज़पेपर कॉमिक्स एंड लुक एट पॉलिटिकल कार्टून्स एवरी डे। ये हमारे यहाँ जो पॉलिटिकल कार्टून्स हैं वेरी इंपॉर्टेंट, जो ही ज्यादा इंटरेस्टिंग आते हैं। वैसे तो सारे ही न्यूज़पेपर आई थिंक अच्छे इंग्लिश न्यूज़पेपर्स इसको जरूर दे रहे होते हैं। ठीक है, मोस्टली कार्टून ज्यादातर आपको इंग्लिश न्यूज़पेपर्स में नजर आएंगे, ऑल्दो के उर्दू न्यूज़पेपर्स में होते हैं, बट इसका जो रेशियो है इंग्लिश न्यूज़पेपर में ज्यादा होता है। स्पेशली डॉन न्यूज़पेपर के कार्टून देखा करें आप, पढ़ें उसको, देखें वो करंट डेली बेसिस पर आ रहे होते हैं और रिलेटेड टू योर करंट सिचुएशन। ठीक है, तो कार्टून की अपनी लैंग्वेज होती है, बाज़ दफ़ा कोई कैप्शन नहीं होता है, विदाउट कैप्शन भी वो करंट सिचुएशन पे बहुत कुछ कह जाते हैं, और जहाँ पे आपकी पॉलिसी, ठीक है, आपको बोलने की इजाजत नहीं है, आप इन द फॉर्म ऑफ कार्टून पॉलिटिकल कार्टून बहुत कुछ कह जाते हैं। ठीक है, तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, और डेफिनेटली इसके लिए आपका एक कॉन्टेक्स्ट होता है, जो उस कॉन्टेक्स्ट को समझ जाते हैं उसके लिए कार्टून बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। देन कॉमिक्स प्रोवाइड एंटरटेनमेंट एंड लाइक लुक एट सम ऑफ पीपल्स प्रॉब्लम। पॉलिटिकल कार्टून कमेंट ऑन पॉलिटिकल सोशल एंड कल्चरल इवेंट्स एंड द पीपल हु इन्फ्लुएंस दोज इवेंट्स। नॉर्मली जो पॉलिटिकल कार्टून होते हैं वो उनकी जो कॉमेंट्स होती है, नॉर्मली जो ज्यादा आप रेशो अगर देखें, आप एक हफ्ते के भी न्यूज पेपर उठा के देखें तो सबसे ज्यादा आपको उसमें इन्होंने इसमें तीन चीजें बताई हैं, पॉलिटिकल सोशल एंड कल्चरल इवेंट्स। तो कल्चरल इवेंट्स तो हमारे यहाँ इतने ज्यादा नहीं कवर होते हैं, बट मोस्टली जो कवर होता है वो पॉलिटिकल इशूज ही होते हैं। ठीक है, तो रेशो जो सबसे ज्यादा पाकिस्तान न्यूज पेपर होता है, ये तो ओवरऑल एक बात की जा रही है जो वर्ल्ड की है। ठीक है, जो बेसिकली कार्टून्स आते हैं पॉलिटिकल सोशल एंड कल्चरल इवेंट्स पे और कुछ ऐसे लोगों पे वो इन्फ्लुएंस दोस इवेंट्स। ठीक है, तो उसमें कौन सा, जो पॉलिटिकल बड़ी पॉलिटिकल शख्सियत होती हैं, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, उनके बड़े कोई पॉलिसी होती है या उनके रिलेटेड कोई भी सेइंग्स होती है, तो उससे रिलेटेड जो है जरूर आ रहा होता है, आपकी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड। ठीक है, बहुत सारी चीजें आप इन द फॉर्म ऑफ कार्टून दे देते हैं। कॉमिक्स अपील टू दी कंज्यूमर मार्केट, पोलिटिकल कार्टून कॉन्ट्रीब्यूट टू दी मार्केट प्लेस ऑफ आइडियाज। द डिफरेंस बिटवीन द टू इज नॉट ऑलवेज ऑब्वियस बिकॉज सम कॉमिक्स एम्ड एट एंटरटेनिंग। ठीक है, कॉमिक्स भी आपको इन द फॉर्म ऑफ कार्टून ही नजर आ रहा होता है। ठीक है, बास जो होते हैं, जो कॉमिक्स होते हैं जस्ट फॉर एंटरटेनमेंट होते हैं। ठीक है, और बाद इसमें भी कुछ ना कुछ है मैसेज दिया जाता है। ठीक है, बट हमारे यहाँ जो रेशो है कॉमिक्स का इतना ज्यादा नहीं है, इंग्लिश न्यूज़पेपर्स में तो फिर भी है, मेरे ख्याल में उर्दू में बहुत ज्यादा कॉमिक्स पे इतना जोर नहीं दिया जाता है जितना वो पोलिटिकल कार्टून्स भी आपको ज्यादा जो है इंग्लिश न्यूज़पेपर्स में ही नजर आएंगे। एनी न्यूज़पेपर एडिटर कैन एक्सप्लेन द इम्पोर्टेंस ऑफ अ कॉमिक सेक्शंस टू रीडर्स। About 95% of all daily newspapers carry a separate and identifiable comic section on Sunday. ठीक है, कॉमिक्स, ठीक है, बहुत कॉमिक्स इन द फॉर्म ऑफ डिफरेंट कैरेक्टर्स कॉमिक्स आ रहे होते हैं जो बहुत पसंद किए जाते हैं। ठीक है, और मोस्टली जो कॉमिक्स होते हैं वो संडे न्यूज़पेपर्स में आते हैं। ठीक है, कुछ उर्दू न्यूज़पेपर भी इन द फॉर्म ऑफ कॉमिक्स चीजें दे रहा होता है। ठीक है, इसके अलावा ग्राफिक्स में और भी चीजें आ जाती हैं। ग्राफिक्स में जो है आप देखेंगे कि एक संडे न्यूज़पेपर अगर आप उठाएं डॉन का, ठीक है, तो उसमें बहुत ज्यादा चीजें और भी चीजें आ रही होती हैं जो आपकी न्यूज, ठीक है, और एडवर्टाइजमेंट से हटके होती हैं। ठीक है, कुछ गेम्स होते हैं ऐसे जो इन द फॉर्म ऑफ स्क्रैबल, ठीक है, इस तरह के गेम्स होते हैं जो रिलेटेड वर्ड्स होते हैं, फिर हॉरोस्कोप होते हैं, तो कुछ इस तरह की चीजें भी न्यूज़पेपर में दी जाती हैं। ठीक है, जो न्यूज़ और एडवर्टाइजमेंट से हटकर हो। ठीक है, तो बात मैं इसकी कर रही थी कॉमिक्स की। ठीक है, उर्दू न्यूज़पेपर में भी कॉमिक्स दिए जाते हैं बट इंग्लिश न्यूज़पेपर में एज कम्पेयर टू इंग्लिश न्यूज़पेपर ज्यादा कॉमिक्स देने का जो है एक ट्रेंड है।
ठीक है, उर्दू न्यूज़पेपर में एक चार्जन से रिलेटेड आता था इन द फॉर्म ऑफ कॉमिक्स, जिसमें ग्राफिक्स डिजाइन के साथ साथ कुछ स्टोरी भी दे रहे होते थे, तो वो टार्जन ठीक है एक जमाने में जंग में आया करता था, जो बहुत मशहूर भी होता था, लोगों में पसंद किया जाता था। ठीक है, तो ये फिर बात आ रही है कॉमिक्स पे, जो संडे न्यूज़पेपर्स में जो है ज्यादा जो है नॉर्मली इसका देने का, और संडे न्यूज़पेपर में नॉर्मली चीजें क्यों आती है, क्लासिफाइड एड्स भी आप देखेंगे जितने ज्यादा संडे न्यूज़पेपर में आते हैं इतने ज्यादा डेली बेसिस पे नहीं आते, क्योंकि संडे न्यूज़पेपर जो है वो एक लेजर टाइम, संडे छुट्टी का दिन है, हर किसी को छुट्टी के दिन में जो है चीजें ठीक है क्लासिफाइड में आप देखते हैं सेल से रिलेटेड होती है, तो बहुत ज्यादा पेजेस होते हैं जिसमें डिफरेंट टाइप्स ठीक है बहुत सारी ठीक है, अब ट्यूटर से लेके ब्यूटिशियन और हर चीज ठीक है, आपको इस तरह की जो भी चीज है उससे रिलेटेड एडवर्टीजमेंट आ रहे होते हैं, जो स्पेशली लोग अगर फॉर एग्जाम्पल रेंट अ कार, रेंट अ हाउस, ये भी संडे के न्यूज़पेपर बाकायदा खरीद रहे होते हैं। ठीक है, आज के दौर में भी, आज के दौर में भी लोग खरीद के इस वक्त जो है ये जो है इस तरह के कामों को के लिए यूज कर रहे होते हैं। ठीक है, ये फिर हम इस पर आते हैं, मोर द एनी न्यूज़पेपर एडिटर कैन एक्सप्लेन द इम्पोर्टेंस ऑफ अ कॉमिक सेक्शन टू रीडर्स, अबाउट 95% ऑफ ऑल डेली न्यूज़पेपर कैरी अ सेपरेट एंड आइडेंटिफाइबल कॉमिक सेक्शन ऑन संडे, मोर पीपल रीड कॉमिक्स रेगुलरली देन रीड स्पोर्ट्स एडिटोरियल्स, लेटर्स टू द एडिटर, फूड पेजेस एंड इन डेप्थ इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट्स। ठीक है, कॉमिक्स में लोगों का ज्यादा रुझान है, ज्यादा शौक से पढ़ा जाता है, और क्यों, क्योंकि जाहिर है एक हल्की फुल्की चीज है जो आपको एंटरटेनमेंट के साथ दी जा रही है। ठीक है, अब इसको अगर हम कंपेयर करेंगे एडिटोरियल से या कॉलम से, तो वो जो है वो उसके लिए एक अलग ही ठीक है एक अलग लिटरेट एलीट्स का एक वो होता है रुझान जो लोग पढ़ रहे होते हैं। ठीक है, इसकी जो पढ़ने वाले होते हैं वो कम होते हैं एज कम्पेयर टू दीस। The US, the use of information graphics boomed in the late 1980s and became a newspaper mainstay because of offset printing, the use of computers and the development of new technology. Information graphics such as tables, maps and graphs have become so important that the number of the newspaper graphic artist and the designer has grown significantly. ठीक है, अब ये जो अखबार में चीजें आ रही हैं ऑफसेट प्रिंटिंग, ठीक है, उसकी वजह से आपकी जो है प्रिंटिंग बहुत ज्यादा आसान हो गई है और बहुत तेजी से बहुत क्विकली होने लगी है। एक तो ये आसानी हो गई है, दूसरे आप जो अखबार में देखेंगे टेबल्स मैप्स, ठीक है, ये भी बहुत ज्यादा ठीक है, पहले तो ये सिर्फ जो है आर्टिस्ट और डिजाइनर ठीक है अभी भी करते हैं, बट अभी आपके पास ये जो है कंप्यूटर, ठीक है, कंप्यूटर इंटरनेट इन चीजों ने और भी आसान बना दिया है। ठीक है, तो इस वजह से ये जो चीजें हैं अब ज्यादा ग्रोन हो गई हैं, बहुत ज्यादा जो है इसका रुझान हो गया है। मोस्ट इम्पोर्टेंट न्यूज स्टोरीज हैव अ डिजाइनर हु पैकेज्ड द स्टोरी एंड द नेचर एंड द एक्सटेंट ऑफ ग्राफिक्स एंड फोटोग्राफ्स अवेलेबल टू टेल द स्टोरी can affect the location of the story. तो जो भी एक स्टोरी के लिए भी ठीक है आपको ये जो है डिजाइनर और ये ग्राफिक्स ठीक है इसको यूज करना होता है, कोई भी आप इम्पोर्टेंट आर्टिकल दे रहे हैं रिलेटेड टू एनी इम्पोर्टेंट इशू, तो फिर आपने ये न्यूज पेपर में जरूर इन चीजों को यूज करना होता है। ठीक है, आपने टेबल्स मैप्स ग्राफ्स इन चीजों को यूज करना होता है। दिस इज अबाउट द ग्राफिक्स। ठीक है, तो ये ग्राफिक्स भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट हो गए। तो अब कितनी चीजें हमने अभी कवर कर ली हैं, पहला हमारा हो गया है एडवर्टाइजिंग, जिसमें हमने थ्री टाइप्स ऑफ एडवर्टाइजिंग पढ़ी है, क्लासिफाइड एड, डिस्प्ले एड एंड इंसर्ट्स। सेकेंड हमारा था अबाउट ओपिनियन पेजेस, ओपिनियन पेजेस का मैंने आपको बता दिया है, ओपिनियन पेजेस भी किसी भी न्यूज पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उसमें आपके ओपिनियन पेजेस में एडिटोरियल कॉलम, लेटर्स टू द एडिटर एंड एडिटोरियल कार्टून आ जाते हैं। ठीक है, ये जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट होता है आपके न्यूज़पेपर का। देन कम टू न्यूज़, न्यूज़ इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, टाइप्स बता दिए मैंने आपको, हॉट न्यूज़, सॉफ्ट न्यूज़, इन डेप्थ न्यूज़ होती है जो इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग से रिलेटेड होती है, और इसके अलावा डिफरेंट न्यूज़ बीट्स होती हैं।
जिसमें हम न्यूज़ को सब डिविजन करते हैं अकॉर्डिंग टू देयर बीट। देन ग्राफिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, अब ग्राफिक्स के बगैर न्यूज़पेपर मैगजीन्स ये चीज़ें बहुत मुश्किल से मिलेंगी। कार्टून्स जिसमें एडिटोरियल कार्टून बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ग्राफ्स इन द फॉर्म ऑफ कॉमिक्स आपको मिलेंगे। टेबल मैप दीज आर द फॉर्म्स ऑफ ग्राफिक्स। Then come to last content of the newspaper, which is photojournalism. ठीक है, photojournalism आज के दौर में कोई भी चीज ठीक है बताने के लिए definitely आपको pictures देनी पड़ती है, और ये बहुत ज्यादा important हो गया है segment, ठीक है, क्योंकि इससे आपकी चीजें भी बेहतर, लाइक सिर्फ न्यूज लोगों का इंटरेस्ट, ठीक है, आपने आपके पास आपको पता है कि इसका कितना मीडिया कितना पावरफुल हो चुका है, और एक जो है यहाँ पे एक दौड़ लगी हुई एक दूसरे से आगे बढ़ने में, तो ट्रेडिशनल मीडिया को की को अपने आप को सर्वाइव करने के लिए सर्वाइविंग के लिए उसके बहुत जरूरी है कि डिफरेंट चीजों को वो लेके चले, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आपको पता है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एंड सोशल मीडिया उसने बहुत ज्यादा अटेंशन जो है कैप्चर कर ली है अपने ऑडियंस की, रीडर्स की, लिसनर्स की, ठीक है, क्योंकि लोग जो हैं, ठीक है, अब बहुत दुनिया आगे निकल चुकी है, तो डेफिनेटली जब ये आप ऐसा नहीं है, और ये बात मैं हमेशा कहती हूँ कि ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज़ ख़त्म हो जाए, ठीक है, अखबार की अहमियत ख़त्म कभी भी नहीं होगी, डेफिनेटली उसके पढ़ने वाले भी अपनी जगह, लेकिन हाँ हर चीज़ जो है वो कुछ ना कुछ रुझान कम हो जाता है, ठीक है। अब ये है कि लोग हार्ड कॉपी नहीं पढ़ रहे होते हैं, बट इन द फॉर्म ऑफ ऑनलाइन न्यूज़पेपर डिजिटल फॉर्म में अब लोगों के सामने न्यूज़पेपर होता है, तो ज़ाहिर है चीज़ें तो उसमें भी होती हैं, ठीक है, थीके? और जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है फोटो जर्नलिज्म, ठीक है, तस्वीरों के बगैर, ठीक है, बहुत तस्वीरें क्या करती हैं आपकी अटेंशन डाइवर्ट कर रही होती हैं, आप बाज़ दफ़ा जो हैं तस्वीरें इतनी ज़्यादा पावरफुल होती हैं कि आप न्यूज़पेपर में न्यूज़ नहीं पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी आपको चीज़ें समझ आ जाती हैं सिर्फ जो है तस्वीरें देख के। तो फोटो जर्नलिज्म इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, फोटो जर्नलिज्म विच इंटीग्रेट्स वर्ड्स एंड फोटोग्राफ्स, ठीक है, बाज़ तस्वीरें जो होती हैं वर्ड्स इन द फॉर्म ऑफ न्यूज़ आती हैं और फिर उसकी फोटोग्राफ्स होती हैं, ठीक है, थीके? तो दोनों चीज़ें मिलके बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होता है उसका रीडर पे, लेकिन बाज़ दफ़ा फोटो जर्नलिज्म विदाउट न्यूज़ भी आ रही होती है, सिर्फ न्यूज़ आपके पास एक पिक्चर आ जाएगी विद कैप्शन, ठीक है, रिलेटेड टू एनी न्यू ट्रेंड, कोई नया सीजन स्टार्ट हुआ, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर विंटर आने वाले हैं, तो विंटर से रिलेटेड कोई जो कॉन्सेप्ट आपके जहन में आ रहा है, विंटर आप किस तरह बताएंगे कि विंटर आ रहा है, तो विंटर से रिलेटेड, ठीक है, विंटर में आप देखिएगा अखबार उठाइएगा कि ड्राई फ्रूट्स, ठीक है, ड्राई फ्रूट्स से रिलेटेड कोई ना कोई पिक्चर जरूर आती होती है, और जिसमें एक कैप्शन लगा होता है, ठीक है, तो वो पता चल जाता है कि विंटर आ गया है और ड्राई फ्रूट्स मार्केट में आ गए हैं, ठीक है, इसी तरह कुछ अर्से बाद आप देखिएगा कुछ समर वेकेशन होती हैं, उसके बाद स्कूल खुलते हैं, तो उससे रिलेटेड जरूरी नहीं है न्यूज़ भी आती है छोटी सी आ सकती है, बट अगर सिर्फ एक तस्वीर आ जाए पिक्चर आ जाए उसके नीचे कैप्शन हो कि बैक टू स्कूल, तो वो समझ आ जाता है, तो मतलब बाज़ दफ़ा ये और फोटो जर्नलिज्म इसलिए भी ज़रूरी है, ठीक है, बाज़ दफ़ा इवेंट ऐसा होता है मिसहैप ऐसा होता है कि आप इंफॉर्मेशन तो दे देते हैं, बट जाहिर है अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो बहुत कुछ दिखा सकता है, ठीक है, इमेजेस के जरिए वो बहुत कुछ दिखाता है, और लेकिन अखबारों में कैसे होगा, डेफिनेटली न्यूज़पेपर्स जो होते हैं डिफरेंट पिक्चर्स के जरिए फोटो के जरिए आपको जो है इवेंट के बारे में बता रहे होते हैं। सो फोटो जर्नलिज्म इंटीग्रेट्स फोटोज एंड फोटोग्राफ अटेम्प्ट टू एक्सप्लेन पीपल्स बिहेवियर एंड द नेचर ऑफ द वर्ल्ड attempt to explain people's behavior and the nature of the world. People's behavior आपको नजर आएंगे, आप अखबार उठा लें अपने अपने लोकली कोई न्यूज़पेपर उठा लें, बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जो बिहेवियर दिखा दिया जाता है इन द फॉर्म ऑफ पिक्चर, ठीक है, असेंबली में जो कुछ हो रहा है, कोई भी हो गई है, कोई क्लैश हो गया है, कोई बड़ी ऐसी चीज हो गई है, तो इन द फॉर्म ऑफ पिक्चर वो जरूर आ जाएगा, ठीक है, नेचर ऑफ वर्ल्ड, वर्ल्ड में कोई भी ऐसी चीज हुई है जो रिलेटेड टू नेचर है या नेचर से हट के, ठीक है, जैसे गर्मियों में थोड़ी बहुत कहीं बहुत ज्यादा कोई बर्फबारी हो गई किसी ऐसी प्लेस पे जहाँ गर्मियों में नहीं होती है,
ठीक है, तो वो नेचर ऑफ द वर्ल्ड वो आपको जरूर इन द फॉर्म ऑफ फोटोग्राफ्स आएंगी, ठीक है। रेन रेन होती है, बारिश होती है, उससे रिलेटेड पिक्चर जरूर आती हैं। बारिश के बाद जो डिजास्टर हो रहा होता है, ठीक है, जरूरी नहीं है कि आपको इन द फॉर्म ऑफ न्यूज ही दिया जाए, वो पिक्चर्स के जरिए भी आपको वो डिजास्टर्स दिखा रहे होते हैं। कोई प्रोटेस्ट होता है, नेक्स्ट डे आप जरूर देखेंगे कि उसकी पिक्चर जरूर आती है, ठीक है। तो क्योंकि आजकल बहुत ज्यादा फास्ट जमाना है, लोग न्यूज पढ़ने, हर कोई न्यूज पढ़ने नहीं बैठता है, तो ये जो है बहुत इफेक्टिव मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है, ठीक है। लोग पिक्चर देख के उनको बहुत सारी चीजें समझ आ जाती हैं, और वो फिर वो पढ़ना जरूरी नहीं होता है न्यूज। इफेक्टिव फोटोजर्नलिज्म इन्वॉल्व स्किल्ड एडिटिंग एंड अज्यूम दैट इन्फॉर्मिंग द पब्लिक एसेंशियल, ठीक है। बेसिकली व्हाट इज द रोल ऑफ फोटोजर्नलिज्म, फोटोजर्नलिज्म जस्ट इन्फॉर्म द पब्लिक, ठीक है। आपने पब्लिक को इन्फॉर्म करना होता है अबाउट एनी करंट सिचुएशन, अबाउट द नेचर ऑफ द वर्ल्ड, अबाउट द पीपल्स बिहेवियर, ठीक है। ये इसका एम है। और फोटो जर्नलिज्म मीन्स कि आप कुछ अनयूजुअल थिंग जो हो रही है रिलेटेड टू योर वर्ल्ड, रिलेटेड टू योर एनवायरमेंट, वो आप लेकर आ रहे हैं, ठीक है। बेसिकली फोटो जर्नलिज्म कुछ आपको अलग चीज, ठीक है, समथिंग न्यू समथिंग डिफरेंट जो है आपके सामने लेकर आ रही है। फोटो जर्नलिज्म इज अ टाइप ऑफ जर्नलिज्म इन विच रिटन टेक्स्ट इज सेकेंडरी एंड फोटोग्राफ्स इज मोर इम्पोर्टेंट, ठीक है। टेक्स्ट नहीं भी होता है बाज दफा, ठीक है, तो आपको जो है इंफॉर्मेशन मिल जाती है इन द फॉर्म ऑफ फोटोग्राफ्स। फोटो जर्नलिज्म इज केपेबल ऑफ पावरफुली अफेक्टिंग एन ऑडियंस इंटरप्रिटेशन ऑफ एन इवेंट एंड ऑफन डिफाइन पब्लिक मेमोरी, ठीक है। आप फोटो जर्नलिज्म क्या करती है, इंटरप्रिटेशन करती है, इंटरप्रिटेशन ऑफ एन इवेंट, ऑफ एनी मिसअप, ऑफ एनी इशू रिलेटेड टू योर एनवायरमेंट, रिलेटेड टू योर कंट्री, इंटरनेशनली, लोकली, ग्लोबली, जो भी बड़े इवेंट होते हैं उससे रिलेटेड न्यूज़पेपर में जरूर पिक्चर्स आ रही होती हैं। आप किसी भी न्यूज़पेपर को उठा के देख लें, डॉन न्यूज़ देख लें, जंग न्यूज़ देख लें, आपको अगर आप रिव्यू देखना चाहें फर्स्ट से लेके एंड पेज तक, ठीक है, आप काउंट कर लें कि कितनी स्टोरीज ऐसी हैं जो भी न्यूज़पेपर में पिक्चर्स के साथ आ रही हैं, और कौन सी ऐसी स्टोरी होती हैं जो जस्ट इन द फॉर्म ऑफ पिक्चर्स आ रही होती हैं। स्पोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है स्पोर्ट्स में, कि स्पोर्ट्स की जो भी न्यूज होती है हमेशा जो अपकमिंग जो मैच हो रहा होता है, ठीक है, जो आप मैच करते हैं विन करते हैं तो डेफिनेटली दूसरे दिन जरूर अखबार में उससे रिलेटेड न्यूज आती है। जो लोग स्पोर्ट्स मैन होते हैं, ठीक है, उनकी तस्वीर के साथ आती है। क्रिकेट मैच स्टार्ट हुआ, ठीक है, टॉस कर रहे हैं आप, उसकी आपके पास नेक्स्ट पिक्चर आ जाएगी, ठीक है। तो स्पोर्ट्स में, स्पोर्ट्स तो आपको पता है कि एक्शन, ठीक है, एक्शन के साथ आप उसमें पिक्चर्स दे रहे होते हैं, तो स्पोर्ट्स पेज में तो जरूर देखिएगा। कभी भी स्पोर्ट्स पेज में ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ न्यूज आएगी और पिक्चर्स नहीं आएंगी, तो वहां भी बहुत जरूरी। उसके अलावा कोई भी अहम, ठीक है, कोई भी बड़ी मिसहैप होती है, इवेंट होता है, तो उससे रिलेटेड पिक्चर जरूर आती है। कोई भी बड़ा मिसहैप हो गया, लोगों की डेथ हो गई, तो नेक्स्ट डे आप देखिएगा कि जो है डेड बॉडीज की पिक्चर्स, और बड़ा भी जैसे अभी रिसेंटली हमारे यहाँ पी आई का इतना बड़ा जो है वो हुआ है, क्रैश हुआ है, तो अखबार उठा के देख लें आप कितनी पिक्चर्स आई थी उससे रिलेटेड, ठीक है, जो पी आई ए की एयरक्राफ्ट से भी रिलेटेड थी और डिफरेंट लोगों की भी थी, ठीक है, जो इसमें जिनके बहुत सारे लोगों की डेथ हुई है उनसे रिलेटेड भी थी। तो जो भी बड़ा इवेंट होता है तो उसमें जरूरी होता है कि फिर आपको इन द फॉर्म ऑफ पिक्चर्स वो आप चीजें, इसी तरह 9/11 जो हुआ था उससे रिलेटेड आप अखबारों में अगर चेक करें, ठीक है, तो बहुत ज्यादा उसमें आया था कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में जो भी हुआ था उससे रिलेटेड उन्होंने बहुत सारे इन द फॉर्म ऑफ पिक्चर्स दिया था, ठीक है। तो कोई भी बड़ा इवेंट मिस ऐप हो जाए, ठीक है, आपके यहाँ कोई भी जलजला आ जाए, बारिश ज्यादा हो जाए, तो इससे रिलेटेड जरूर पिक्चर जरूर आती है। मतलब फोटो जर्नलिज्म के बगैर भी कंसेप्ट जो है क्लियर नहीं होता है, ये दोनों जो है साइड बाय साइड जो है साथ चल रही होती है।
Photojournalism may be more critical to society than other form of photography because its goal is to alter our vision of the world and it's mass distributed. Photojournalism opens up arenas of action and images that people would otherwise never see. ठीक है, इसके जरिए जो हम घर बैठे, ठीक है, घर बैठे ही अगर आपके पास अखबार आ जाता है तो आप वो चीजें देख ले होते हैं, ठीक है, जो आप जाहिर है कि हर मौके पे जाके आप पर्सनली इन चीजों को नहीं देख सकते हैं। कोई बड़ा मिसहैप हो, कोई बड़ी चीज हो, ठीक है, जैसे अब इमरान खान गए थे और नेशनल असेंबली में उन्होंने स्पीक की थी स्पीकर एज ए स्पीकर, तो वो नेक्स्ट डे न्यूज पेपर्स ने उसकी बहुत बड़ी कवरेज दी थी। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो दे ही रहा होता है बट न्यूज पेपर में भी ये चीजें बहुत इम्पोर्टेंट होती हैं। तो दिस इज ऑल अबाउट द कंटेंट ऑफ न्यूज पेपर। याद रखिएगा, इसके मैंने इसकी फोर ब्रॉड कैटेगरीज दी हैं अबाउट द कंटेंट ऑफ न्यूज पेपर। इनको याद करना है आपने, देख लीजिएगा और इससे रिलेटेड जरा प्रैक्टिकली न्यूज पेपर में भी सर्च कीजिएगा ये सारी चीजें। ठीक है, दिस इज ऑल फॉर टुडे सेशन। नेक्स्ट सेशन में फिर इंशाल्लाह नए टॉपिक के साथ। ओके देन, अल्लाह हाफिज।